हे गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउंड इफेक्ट्स के बारे में कि किस तरीके के साउंड इफेक्ट्स होते हैं, मैं किस तरीके के साउंड इफेक्ट्स अपनी वीडियो में यूज करता हूं एंड साउंड इफेक्ट्स कितने जरूरी है आपकी वीडियो के लिए। तो बिना किसी देरी के चलते हैं अपने प्रीमियर प्रो पे। सो जैसे कि आप देख सकते हो, आ चुका हूं अपने प्रीमियर प्रो पे एंड प्रीमियर प्रो पे मैंने एक अपनी एड ले रखी है जो कि हमने एडिट करी थी। तो मैं पहले आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। क्या आप चाहते हो प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग सीखना? चाहे आप चाहते हो यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर छा जाना या फिर वीडियो एडिटिंग की स्किल सीख कर एक अच्छा करियर बनाना। तो जैसे कि आप देख सकते हो, ये हमारी ऐड है एंड इसमें मैंने कितने सारे साउंड इफेक्ट्स को लगा रखा है। सो बेसिकली जो साउंड इफेक्ट्स होते हैं उनको हम एस इफेक्ट्स भी कहते हैं एंड जो ट्रांजिशन के साथ लगते हैं एंड जितने ज्यादा साउंड इफेक्ट यूज करोगे अपनी वीडियो में उतनी ही वीडियो आपकी अच्छी लगेगी। वैसे इफेक्ट्स लगाने से ही वीडियो अच्छी नहीं जाती एंड अगर हम उसको बिना साउंड इफेक्ट्स के सुनेंगे तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, क्या आप चाहते हो जैसे कि ये साउंड आ रहा है इसका, मैं इसको म्यूट कर देता हूँ जिससे कि अब आप देखना। क्या आप चाहते हो प्रोफेशनल वीडियो एंड साउंड इफेक्ट के साथ सुनो। क्या आप चाहते हो प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग सीखना? तो गाइस ये साउंड इफेक्ट्स इसलिए गाइस साउंड इफेक्ट जरूरी है। आपने देखा है कि बिना साउंड इफेक्ट के एंड साउंड इफेक्ट के साथ वीडियो कितनी अच्छी लग रही है एंड कितना ज्यादा फर्क आ रहा है वीडियो में अगर साउंड इफेक्ट नहीं होंगे तो उसमें। इसलिए गाइस साउंड इफेक्ट बहुत ज्यादा जरूरी है एंड तो आगे देखते हैं हम किस तरीके के साउंड इफेक्ट्स लगा रखे हैं। चाहे आप चाहते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पे दो साउंड इफेक्ट है एंड ये तो हमारा बैकग्राउंड म्यूजिक है एंड ये हमारी ऑडियो ले रहा है जो कि मैं बोल रहा हूँ। तो हम दोनों को म्यूट कर देते हैं एंड आप देखिए ये बेसिकली फुट के साउंड इफेक्ट है जब इन पे पैर रखने के। तो ये भी मैंने अलग से लगा रखे हैं एंड आगे चलते हैं। एंड गाइस जो ये साउंड इफेक्ट्स आ रहे हैं इन्हें हम कहते हैं वूशिस। ये बेसिकली जब लगते हैं जब कोई कैमरा मूवमेंट होती है या फिर कोई ग्राफिक आप इधर से उधर ले जा रहे हो तो बेसिकली सडन मूवमेंट के लिए यूज होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। ये एक ही साउंड इफेक्ट है, मैं आपको दिखाऊँ तो इन्हें हम वूशिस कहते हैं एंड आगे चलते हैं। स्किल सीख कर एक अच्छा करियर बनाना। एंड यहाँ पे दो तरह के साउंड इफेक्ट लगे हैं, एक तो वूश लगा है एंड दूसरा हमारा लगा है सिनेमैटिक इम्पैक्ट। तो बेसिकली इम्पैक्ट वाले साउंड उस जगह लगते हैं जहाँ पे आपको इम्पैक्ट शो कर रहा हूँ, जैसे कि कुछ हैवी चीज जैसे कि आप देख सकते हो। एंड अब चलते आगे एंड यहाँ पे हमारा लाफ साउंड लगा हुआ है ये एंड एक बूस्ट में लगी हुई है जैसे कि आप देख सकते हो, बूस्ट लगा हुआ है एंड ये दोबारा से एक इम्पैक्ट साउंड है। राइटिंग आना आज के टाइम पर वन ऑफ द मोस्ट यूजफुल स्किल है। ये भी हमारी वूश है गाइस। ये वूश है अलग अलग टाइप की होती है, शॉर्ट वूश, फास्ट वूश, लॉन्ग वूश एंड बेस वूश। तो अलग अलग टाइप की होती है, आपको देखना होगा कि कौन से आपकी जो ट्रांजिशन है एंड जो मूवमेंट है उस पर लगा रहे हो जो अच्छी लग रही है। तो इसलिए आपको लाके देखनी पड़ेगी एंड जो आपको अच्छी लगे फिर वो आप यूज कर सकते हो। इसी चीज के ऊपर बनाया है सर्टिफिकेशन प्रोग्राम। एंड ये जो हमारा साउंड है इसे हम कहते हैं सोर्स लेस, जैसे कि आप देख सकते हो। ये आपको सारे साउंड इफेक्ट्स यूट्यूब पे मिल जाएंगे, सिंपली आप सर्च करना नाम से एंड वो आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हो एंड यूज कर सकते हो। ये वीडियो गाइस बनाना इसलिए जरूरी थी क्योंकि स्टूडेंट्स ट्रांजिशन तो लगा लेते हैं एंड वीडियो भी एडिट कर लेते हैं लेकिन वो साउंड समझ नहीं आते कौन से कहाँ लगेंगे एंड किस तरीके के साउंड को ढूंढा जाता है। तो इसलिए मैं इस वीडियो में आपको साउंड इफेक्ट्स के नाम बता रहा हूँ जिनसे आप सिंपली सर्च कर सकते हो नाम से एंड आपको इजिली मिल भी जाएंगे यूट्यूब पे। काफी स्टूडेंट्स को साउंड ही नहीं मिल पाते, उन्हें नाम ही नहीं पता होता है, इसलिए मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ एंड आगे चलते हैं। इस प्रोग्राम में आपको एंड इसको म्यूट कर देते हैं ऑडियो को एंड ये देख सकते हैं मेटल इम्पैक्ट का साउंड है एंड इसके साथ एक फायर साउंड है, आप देख सकते हैं। ये रहा, मैं आपको दिखाता हूँ, सिंपली आपको मिल जाएंगे। ये वूशिस है एंड ये साउंड है कैमरा शटर का, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड ये हमारा स्लैश का ये वूश है एंड गाइस इस साउंड इफेक्ट का नाम है इलेक्ट्रॉनिक एस इफेक्ट एंड सिंपली आगे चलते हैं। ये टेलीपोर्ट का साउंड इफेक्ट है, ये इम्पैक्ट साउंड इफेक्ट है। ये फिल्म टाइप 1 साउंड इफेक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है। ये भी इम्पैक्ट साउंड है। ये मैजिक वूश है, जैसे कि आप देख सकते हो एंड ये भी वूश है सिंपल। ये पेपर टेयर का साउंड इफेक्ट है गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो।
मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये रहा टीयर। ये स्क्रिबल साउंड इफेक्ट है, साउंड ऑन कर देते हैं। इस प्रोग्राम में आपको मिलेंगे फ्री ये सेम वही साउंड इफेक्ट प्रीमियम कॉल्स, टेम्पलेट एंड लर्न पैकेजेस जिनकी टोटल वैल्यू 20। एंड यहाँ पे जो आपको साउंड सुनाई दे रहा होगा ये डिजिटल काउंटिंग का साउंड इफेक्ट। ये फिर से इम्पैक्ट एंड फिर से वही। ये गाइस है बिल्डअप साउंड इफेक्ट, जैसे कि आप देख सकते हो बिल्डअप। आपको सिंपली यूट्यूब पर लिख देना बिल्डअप साउंड इफेक्ट, तो आप सिंपली से डाउनलोड कर पाओगे। सो आगे चलते हैं। एंड फिर से कैमरा शटर का साउंड इफेक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड ये रहा हमारा टेंशन का बिल्डअप, टेंशन का। ये रहा हमारा साइड व्यू साउंड इफेक्ट एंड ये रहा हमारा वूश इम्पैक्ट। ये वूश है दोबारा से। एंड ये माउस क्लिक साउंड इफेक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हो। ये है माउस क्लिक। सो यही थे जो हमारी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज हुए हैं। एंड और भी तरीके के साउंड इफेक्ट होते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि डबल क्लिक करते हैं एंड डाउनलोड में चलते हैं। ये गाइस मैंने फोल्डर बना रखा है SFX नाम से, ये आपको रिसोर्सेस में मिल जाएगा। एंड उसमें आपको इतने सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। सिंपली जो मैंने इस वीडियो में यूज़ कर रखे हैं वो भी, एंड जो और अलग से जो यूज़ नहीं हुए वीडियो में वो भी आपको इस फोल्डर में आपको सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। सिंपली आप उन्हें अपनी वीडियोज़ में यूज़ कर सकते हो। हम इन्हें इम्पोर्ट कर लेते हैं। ये देखिए, तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसको अनम्यूट करते हैं। ये गाइस इम्पैक्ट का वूश इम्पैक्ट साउंड इफेक्ट, जैसे कि आप देख सकते हो। ये स्पेसशिप क्रैश का, ये जब आपको कोई ज़्यादा इम्पैक्ट वाली चीज़ दिखानी हो, जैसे कि फ्लाइंग इफेक्ट या फिर लैंडिंग इफेक्ट, तो वहाँ पे आप इसे यूज़ कर सकते हो। वैसे तो मैं बेसिकली ज़्यादा यूज़ करता हूँ ज़्यादातर टाइम। इसको डिलीट कर देते हैं। आगे चलते हैं। ये वैसे तो टेलीपोर्ट साउंड इफेक्ट है। अगर आपको टेलीपोर्ट इफेक्ट बना रहे हो तो वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ये एनिमेटेड मूवमेंट्स है गाइस। कई बार आपको ऐसे साउंड की इफेक्ट की जरूरत पड़ जाती है, काफ़ी सारे हैं इसमें। ये एनिमेटेड मूवमेंट्स थी। ये सिंपली लॉन्ग वूश थी। ये बिल्डअप है जो हमने वीडियो में यूज़ कर रखा था। ये फास्ट वूश है। ये कौन सा टिक टिक साउंड इफेक्ट है गाइस। ये सोर्स स्लैश है एंड ये इम्पैक्ट है। ये रॉन्ग वेदर साउंड इफेक्ट है। ये पंच साउंड इफेक्ट है। ये नोक है, शायद से नोक साउंड इफेक्ट है। ये डोर नॉकिंग का। ये माउस क्लिक। शॉपिफाई का साउंड इफेक्ट है। ये शॉपिफाई सेल्स का, जहाँ पे आपको मनी रिलेटेड ग्राफिक्स लगाने हो वहाँ पे लगा सकते हो। ये टिंग है। ये टाइप राइटर है, टाइपिंग करते वक्त साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। ये ब्लॉक था। ये वूशिस है। ये हमारा ग्लिच साउंड इफेक्ट है। ये भी ग्लिच ही है। ये पॉप साउंड इफेक्ट है, जैसे कि आप देख सकते हो। ये मैच कर सकता है जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे हम लिख देते हैं यहाँ पे टेक्स्ट एंड सिंपल। क्या करना है हमें, इसको सेंटर कर लेना है। ये हमने सेंटर कर लिया। एंड स्केल पे करते हैं इसको पहले 0, तो ये कर देते हैं वापस से जो था इसका साइज। एंड आप देखिए, तो कुछ इस तरीके से ये पॉप इफेक्ट का आप यूज़ कर सकते हो। आगे चलते हैं। ये भी इम्पैक्ट था, लॉन्ग वूश। ये कोज में एक्सप्लोजन है गाइस। ये ग्लिच है, डिजिटल ग्लिच, अलग अलग टाइप के। तो ये थे गाइस हमारे साउंड इफेक्ट जो कि हम अपनी वीडियो में यूज़ करते हैं। एंड इसके अलावा भी काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट्स हैं जो कि आप अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो, जैसे कि सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट्स। मैं आपको दिखाता हूँ यूट्यूब पे। हम चलते सिंपली यूट्यूब पे एंड यहाँ पे लिखते हैं राइजर्स साउंड इफेक्ट्स। आपके पास काफ़ी सारे राइजर्स आ जाएंगे। शॉर्ट राइजर्स होते हैं, लॉन्ग राइजर्स होते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी सारे आ चुके हैं यहाँ पे। एंड मैं आपको दिखाता हूँ। ये रहा, जैसे कि राइजर्स क्या होते हैं। बेसिकली जो राइजर्स होते हैं वो इसलिए यूज होते हैं गाइस ताकि सस्पेंस बिल्ड करा जा सके, इसलिए हम राइजर्स का इस्तेमाल करते हैं।
जैसे कि आप सुन सकते हो, इसे हम राइजर्स कहते हैं एंड ये सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट्स होते हैं जो कि अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। एंड इसके अलावा एक और होता है जिसका नाम है ब्रैम्स, मैं आपको दिखाता हूँ। सिंपली आपको देखना है ब्रैम्स साउंड इफेक्ट एंड ये रही 3 ब्रैम्स। आपको सिंपली राइट क्लिक करना है एंड जैसे कि आप देख सकते हो ये रहा ब्रैम्स। ये बेसिकली गाइस आपने सुना होगा ट्रेलर्स में, आपने मूवी ट्रेलर्स देखे होंगे एंड उनमें सबसे ज़्यादा यूज होते हैं ये। तो ये थे गाइस हमारे कुछ साउंड इफेक्ट्स जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए एंड आने वाली वीडियो में हम और भी टाइप के साउंड इफेक्ट्स के बारे में जानेंगे। आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी एंड इसी के साथ गाइस मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में।